सुपर कार वर्सेस सुपर बाइक। सबके चेहरे पे हैरानी देखो। अरे सब्सक्राइबर गिर गया। थैंक यू थैंक यू। अच्छा मैं साइड कर रहा हूँ, साइड कर रहा हूँ। हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एंड एज यू कैन सी ये है आदित्य भैया का गराज। एंड यहाँ पर मैं आया हूँ मिल्की को लाने। एंड मिल्की का काम पूरा हो चुका है। उसका एबीएस का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, एबीएस लाइट ऑन हो जा रहा था, एबीएस काम नहीं कर रहा था, तो वो काम हो चुका है। बाइक पूरा क्लीन करके एकदम चेन लूप सब कुछ हो गया। अभी बाइक को लेंगे एंड थोड़ा सा आजू बाजू में घूमेंगे, थोड़ा वीडियो बनाएंगे। तो चलो बाइक पे मिलते हैं आपसे डायरेक्ट मोटो ब्लॉगिंग सेटअप पे। ऑलराइट गाइस, तो अभी आदित्य भैया के पास से मैंने अपना बाइक ले लिया। एंड अभी हम लोग ने प्लान किया कि हम लोग थोड़ा सा कोलकाता साइड में जाते हैं। अब कहाँ जाएंगे वही तो नहीं पता यार। कुछ अच्छा खासा जगह का मतलब दिमाग में भी नहीं आ रहा है नाम कि यहाँ पर चलते, यहाँ पर जाने से अच्छा खासा वाइब्स मिलेगा, एम्बियंस अच्छा मिलेगा, थोड़ा सा राइड भी हो जाएगा। तो अभी मैं और हीरोक भाई हम दोनों सोच रहे थे, बट वैसा कुछ मिला नहीं यार। तो एनीवेज अभी जाएंगे हम लोग एक्चुअली बाईपास ढाबा द बॉक्स, वहाँ पर थोड़ा सा चाय वाय पीकर आ जाएंगे। एंड फिर घर। एक्चुअली गाइस रोज़ा रख रहा हूँ ना, तो इसलिए थोड़ा सा मतलब एनर्जी में लैगिंग आ रहा है, इसलिए ज़्यादा घूमना फिरना अभी कुछ दिनों के लिए बंद है। रमज़ान कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद फिर घूमेंगे, फिर निकलेंगे। एंड सुबह तो एकदम पूरा कंप्लीटली हम लोग अवॉइड कर रहे हैं, क्योंकि सुबह इतना ज़्यादा गर्मी रहता है ना कि फिर घर से निकलने का ही मन नहीं करता। तो चलो अभी थोड़ा सा एक इवनिंग राइड कर लेते हैं, आप लोग भी मज़े लो इस राइड का। एंड मैं हूँ, मेरे साथ हीरोक भैया है। हीरोक भैया को ज़्यादा रास्ता पता नहीं यहाँ का, तो इसलिए वो पीछे है, मुझे फॉलो करते हुए आ रहे हैं। ओह शिट यार गाइस, देखो फिर से इसका एबीएस का लाइट ऑन हो गया। शिट मैन, इसी को तो रिसॉल्व करने दिया था मैंने। शायद कुछ दिक्कत होगा शायद। ठीक है, राउंड मार के फिर जब रिटर्निंग के टाइम फिर से एक बार आदित्य भैया के पास जाएंगे, इसको पहले ठीक करवाएंगे यार। अगर संग ठीक हो जाता तो सही है, लेके जाएंगे, नहीं तो रख के जाएंगे। फिर से मैं हीरोक भैया के साथ एज अ पिलियन घर चला आऊँगा। गाइज एक काम करते हैं यार, बाईपास ढाबा में जाएंगे या नहीं जाएंगे उसका तो पता नहीं, बट पहले चलो एक बार न्यू मार्केट राउंड मार के आते हैं। क्योंकि यार 2-3 दिन पहले मैं गया था उधर कार लेकर, तो बहुत अच्छा खासा क्राउड रहता है। तो बहुत दिन लाइक क्राउड रिएक्शन वाला वीडियो नहीं बनाया। आज 2 सुपर बाइक है, तो चलो चलते हैं, जाकर देखते हैं कि कैसा क्राउड रिस्पॉन्स मिलता है भी या नहीं, वो भी देख लेते हैं। क्योंकि अभी ना यार सुपर बाइक का क्रेज़ उतना ज़्यादा नहीं है, पहले बहुत ज़्यादा था। पहले तो यार सुपर बाइक दिखता ही नहीं था, अभी तो डेली दिखता है। चलो चेक करते हैं कि कुछ अच्छा खासा रिएक्शन मिलता है या नहीं। यार क्या बैकफायर मार रहा है BMW। ओह बाप रे बाप, ओह स्पॉटेड अ पोर्शे। वो अरे यार टाना देखा। सुपर कार वर्सेस सुपर बाइक।
तो गाइस अभी हम लोग न्यू मार्केट के अंदर से होते हुए जाएंगे। हीरोक भैया को पहले भेज दिए ताकि अगर कुछ रिएक्शन आए तो वो मेरे कैमरे में शूट हो। हाँ, हेड टर्नर्स। अभी एक्चुअली ईद का शॉपिंग चल रहा है सबका, इसलिए इतना ज़्यादा क्राउड है यहाँ पे। क्या हुआ भाई? हाँ हाँ हाँ, he is my subscriber। हाँ, बाइकर बॉय जाहिर बोला एक, सुना और एक। क्राउड रिएक्शन बहुत अच्छा मिल रहा है गाइस। देखो हेड टर्नर्स देखा। ऐसा लग रहा है कि कोरोना है ही नहीं। देखो सबके चेहरे पे हैरानी देखो। क्लियर। चलो यहाँ पर हो गया हम लोगों का रिएक्शन वीडियो। इधर है क्लब बट नहीं जाएंगे क्योंकि जाते ही नहीं है। लेफ्ट साइड, लेफ्ट। अरे अरे सब्सक्राइबर गिर गया। थैंक यू थैंक यू। अच्छा मैं साइड कर रहा हूँ, साइड कर रहा हूँ। पुलिस आ। हेलो, बहुत बढ़िया, बहुत। ठीक है चलो, बाय बाय। अरे यार क्या सब्सक्राइबर्स का प्यार मिला भाई। एंड इधर है रसल ढाबा। कल हम लोग आए थे, आज फिर से जा रहे हैं। सुनो ना, द बॉक्स बहुत दूर है, ठीक है? आज यहीं पर घूम के आते हैं, ठीक है? गाइस अभी हम लोग यहाँ पर चाय पी रहे हैं एंड एक्चुअली आज ज़्यादा घूम नहीं पाएंगे क्योंकि हीरोक भैया कार लेके आए हैं। हम लोग के घर के सामने कार है, वहाँ से बाइक लिया एंड राइड करके फिर जाना पड़ेगा घर। वहाँ से फिर आपको कार लेना पड़ेगा, फिर जाना पड़ेगा होटल। एंड होटल में वेट कर रहे हैं आंटी एंड हमारे भाभी जी। तो ज़्यादा टाइम बाहर घूमने से नहीं होगा, उनको ले जाना पड़ेगा डिनर के लिए। तो बस यहाँ पर चाय पी ले रहे हैं, उसके बाद फिर जाएंगे। एक बार आदेश भैया के पास रुकेंगे, एक बार ब्लैक कॉफी, आपका फेवरेट ब्लैक कॉफी और मेरा नॉर्मल चाय। आदेश भैया के पास एक बार दिखाएंगे, उसके बाद अगर प्रॉब्लम रिसॉल्व होता है तो फिर घर लेके आएंगे, नहीं तो रख के आएंगे आपके साथ। हाँ, हाँ। पर जोर से मत चलाना। जोर से नहीं चला रहे। और देखो गाइस, और दो भाई मिल गए। हेलो। हाँ सब आता है, हम आएंगे फिर से चेक करेंगे तुमको, ऐसा नहीं, ठीक है?
तो गाइस अभी यहाँ से हम लोग निकल चुके हैं एंड अभी जाएंगे पहले आदित्य भैया के पास। यार ABS दिखाना पड़ेगा, ABS फॉल्ट कर रहा है। चलो आज का वीडियो बहुत ही शॉर्ट एंड सिंपल सा था गाइस, ओके। एंड बहुत जल्द और एक नया सुपर बाइक आने वाला है, तो स्टे ट्यून्ड। वाह यार बेंटली जाने के टाइम में एक प्रीमियम क्लास कार दिखा, अभी भी और एक प्रीमियम क्लास कार। सो गाइज यहाँ पर बाइक को फिर से छोड़ के जाना पड़ेगा क्योंकि ABS में थोड़ा सा दिक्कत अभी भी आ रहा है। और कल संडे है, प्रोबेबली मंडे को बाइक को लेके जाएंगे। तो चलो इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। जितना भी हो, छोटा सा इंटरेस्टिंग सा वीडियो था, पब्लिक रिएक्शन था, तो आई होप सब लोगों को पसंद आया। मेक श्योर टू लाइक, कमेंट एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टिल देन बी सेफ एंड राइट सेफ, बाय बाय।